আজ কে আমরা এই প্রেস মিট কেন ডেকেছি আপনাদের সবাইকে আমন্ত্রণ জানাচ্ছি এবং ধন্যবাদ জানাচ্ছি আমাদের আগামী 23 আগস্ট সারা ত্রিপুরা রাজ্যে তিপ্রা মথার পক্ষ থেকে মাননীয় রাজ্যপালের কাছে মহামান্য রাজ্যপালের কাছে আমরা একটা মেমোরেন্ডাম দিতে যাচ্ছি এবং সেই মেমোরেন্ডামের একটাই লক্ষ্য হবে তিপ্রা মথার রাজনৈতিক দাবি সাংবিধানিক দাবি গ্রেটার তিপ্রাতে এর দাবি নিয়ে আমরা একটা স্মারকপত্র মহামান্য রাজ্যপালের কাছে আমরা দেব এবং রাজ্যপাল মহোদয়ের কাছে প্রতিটি মহকুমা শাসকের মাধ্যমে আমরা সেই স্মারকলিপি দেব ধর্মনগর থেকে শুরু করে যেখানে আমাদের সংগঠনের লোকেরা রয়েছে তারা সকাল 11 ঘটিকায় এই স্মারকলিপি প্রদানের আন্দোলনের কর্মসূচি গ্রহণ করে তিনি ওর প্রেস বিজ্ঞপ্তি লক্ষ্যঙ্কা আগামী 23 আগস্ট এডিসি দিবস উপলক্ষে সিনি রাজনৈতিক কর্মসূচি তাই আর কর্মসূচি নিয়ে বিশিংতে মহকুমা শাসক নিয়ে মহামান্য রাজ্যপাল নিহানি গ্রেটার ত্রিপুরালী দাবি সামনে কেসে মেমোরেন্ডাম ইয়াফার নেই কারণ চিনশিও ভারতবর্ষ একটা গণতান্ত্রিক দেশ কেন্দ্রীয় সরকার নি খরকসা প্রতিনিধি অর অরাজনৈতিক প্রতিনিধি হিমান নিরপেক্ষ একজন প্রতিনিধি হিমান ভারত সরকার বিপক্ষ থেকে বরাজ্যপাল এবং যিনি দাবি গ্রেটার ত্রিপুরালের স্টেট হুড নি দাবি এবং কেন্দ্রীয় সরকারও রিহিমান হয়েছে যার কারণে সাধারণ মজুর ম রাজ্য কোন ওয়ানসা তিপ্রাসা মুগলিসা ওয়ালাই জানি কোন কপ করে তিপ্রাসার উনি হাও তিপ্রাসার উনি শাসন মান নেয় বোবাগ রানীর নেতৃত্বে তিপ্রামতানি কাইসানো এজেন্ডা যে গ্রেটার তিপ্রালেন গঠন খাইল এবং প্রথমবার মহামান্য রাজ্যপাল সঙ্গরেনাই যে গ্রেটার তিপ্রালেন গঠন মা খাইল এটাই আমাদের দাবি থাকবে অনেকের প্রশ্ন থাকতে পারে এই গ্রেটার ত্রিপুরালীকে নিয়ে ত্রিপুরায় জাতি এবং বহু জাতির মধ্যে ত্রিপ্রাসা ওয়ানসা বা অন্যান্য জাতিগোষ্ঠীর মধ্যে সাম্প্রদায়িকতার সৃষ্টি হবে কিনা আমরা বলছি এটা কোনো সাম্প্রদায়িক দাবি নয় এটা সাংবিধানিক দাবি সংবিধানে লেখা আছে যে প্রতিটি রাজ্যে মাতৃভাষা একটা জাতিগোষ্ঠীকে নিয়ে রাজ্য গঠন হয় ত্রিপুরাতেও এটা আমাদের রাজ্য ছিল আমাদের রাষ্ট্র ছিল স্বাধীন রাষ্ট্র আমরা হারিয়েছি 1949 সালে এবং আমরা রাষ্ট্র চাই না আমরা রাজ্যই চাইব এখানে যে আমাদের হাতে যেন রাজ্য পরিচালনার ক্ষমতা ভারত সরকার দিয়ে দেয় তার পদক্ষেপ হিসেবে আমরা ভারতবর্ষের সরকারের কাছে এবং যিনি আমাদের রাজ্যের প্রতিনিধি হয়ে আছেন নিউট্রাল ব্যক্তি উনি রাজ্যপাল ওনার কাছে আমরা এই দাবি আওয়াজ আমরা তুলব এবং এই দাবি আমরা তুলে দেব ধন্যবাদ এখন আমাদের পার্টির যিনি চেয়ারম্যান আমাদের মহারাজা উনি কয়েকটি কথা বলবেন থ্যাংক ইউ ধন্যবাদ बोलना चाहता हूँ लाइक टू थैंक ऑल ऑफ यू ऑल मेरे संग मेरे ईएम राजेश दुपरा है एमडीसी अरुण वर्मा भी है अनिमेश के साथ हमारे टीडब्ल्यूएफ के वर्किंग प्रेसिडेंट सपना देव वर्मा भी है मैं मीडिया को और अपने चुपड़ा के आम जनता को बताना चाहता हूँ 23 अगस्त बहुत इम्पोर्टेंट डे है हमारे तिप्रासा लोगों के लिए ये 23 अगस्त एक ऐसा दिन है जिस दिन हम अपने एडीसी के बारे अपना अस्तित्व के बारे बात करते हैं और हमें लगा कि प्रामोथा को लगा कि
कि 23 अगस्त में हम हर सब डिवीजन में SDM को जहाँ में हमारी पार्टी है वहाँ में हम लोग एक सिंगल कॉमन मेमोरेंडम देंगे विद अ सिंगल पॉइंट एजेंडा कि हमें ग्रेटर पीपरा लैंड आप दीजिए। ये मेमोरेंडम थ्रू द गवर्नर विल गो टू द प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया इज द रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और थ्रू द SDM हम लोग हर SDM के जहाँ में त्रिपुरा माथा का पार्टी है हम लोग इकट्ठा होंगे और वहाँ में हम लोग जाकर एक सिंगल पॉइंट एजेंडा और कोई पॉइंट नहीं है सिंगल पॉइंट एजेंडा दैट आर डिमांड और ग्रेटर त्रिपुरा लैंड बी मेट ये हम लोग ऑफिशियली करेंगे। उसके बाद सितंबर में हम लोग खुद ऑल द MDCs ऑल द लीडर्स अगरतला में जाकर राज्यपाल से समय मांगेंगे और उनको वही मेमोरेंडम जो हमारे वॉरियर्स ने SDM ऑफिस में दिया है वही मेमोरेंडम हम लोग भी साइन करके राज्यपाल को देंगे। टाइम आ चुका है कि हम लोग इधर उधर का बात नहीं करें अपना फोकस में रहें और हमारा जो सिंगल पॉइंट एजेंडा है डिमांड ऑफ ग्रेटर त्रिपुरा लैंड उससे हम लोग हटेंगे। ये हमारा कॉन्स्टिट्यूशनल डिमांड है ये एंटी नेशनल डिमांड नहीं है ये हमारा डिमांड इज फॉर ऑल द पीपल हु आर लिविंग इनसाइड द ADC एरिया एंड सम पीपल हु आर लिविंग आउटसाइड द ADC एरिया व्हिच हैव बीन केप्ट आउट। वी डू नॉट वॉन्ट एनी कॉम्युनल डिसहार्मनी we do not want any communal or religious conflict we want development we want political fight rights and we want equal rights for our people which has not happened in the last 70 years for various reasons and the government of India is responsible for making a mess out of Tripura be it whoever was in the center whether it was the Congress whether it was the communists whether it was the BJP and today we are asking the government of India and not any political party ki ye 70 saal ka jo mess aapne create kiya hai ab hamare logo ko ek full constitutional solution diya jaye। 23 of August I am appealing to all my Tripura Matha warriors Gurui Badal TWF PEF jo bhi hamare demand ko support karta hai aap इकट्ठा होइए SDM के ऑफिस में शांति से जाइए और वहाँ में एक कॉमन मेमोरेंडम एक ही सिंगल पॉइंट कॉमन मेमोरेंडम दीजिए और बोलिए कि हमें इंसाफ चाहिए हमें न्याय चाहिए हमें कॉन्स्टिट्यूशनल अधिकार चाहिए। ये हमने इसके लिए प्रेस कॉन्फ्रेंस रखा है दिस इज फॉर जनरल इंफॉर्मेशन एंड अगर आपका कोई सवाल है वी आर मोर देन हैप्पी टू आंसर वेल आई नो हाउ मिला था वो पालन करेगा मिला था 1994 वो पालन करेगा वो इसी के लिए हमने 23 अगस्त हमने दिन चूज किया है। ADC जब हमें मिला था तो एक समय सब लोग ने बोला था बहुत लीडर ने बोला था मैं नाम भी लेके बोल सकता हूँ लेकिन वो क्योंकि जिंदा नहीं है मैं उनको नाम नहीं लेना चाहता हूँ लेकिन कई बड़े बड़े लीडर थे जिसने अगरतला में बोला था रक्त दिवो ADC देवो ना लेकिन हमको ADC मिला। आज बहुत लीडर है जो बोलता है त्रिपुरा लैंड होवे ना मैं इसी के लिए जो लोग ने हमें कहा था कि हमें ADC नहीं मिलेगा और हमें आज ADC मिला है आज वो लोग जो कह रहे हैं कि हमें त्रिपुरा लैंड नहीं मिलेगा ग्रेटर त्रिपुरा नहीं मिलेगा हम उसी दिन हम जाकर ग्रेटर त्रिपुरा लैंड का सिंगल कॉमन मेमोरेंडम अक्रॉस द स्टेट हम जाकर देंगे इसी के लिए हमने ADC डे चुना है। सर कितने बजे आप लोग गवर्नर के पास जाएंगे? नहीं ये पहले SDM का है कॉमन मेमोरेंडम 11 बजे गवर्नर के लिए हम लोग सेंट्रल जो लीडर्स हैं हमारे CM है EMs है TWF है YTF है हमारे प्रेसिडेंट BK रामफल है चेयरमैन साहब जगदीश देव वर्मा है मैं हूँ हम लोग सेप्टेम्बर में वही मेमोरेंडम जो पूरे त्रिपुरा में हमारे वॉरियर्स ने दिया है वही मेमोरेंडम उसी लैंग्वेज में उसी भाषा में हम जाकर गवर्नर को देंगे गवर्नर जब समय देगा हम वो उनको देंगे। ये एक ऑफिशियल रिप्रेजेंटेशन है कि ये हमारा डिमांड है अब इसके बाद गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को आंसर करना है कि वो इस डिमांड का क्या करते हैं।
ये हम अपना काम कर रहे हैं। IPFT साल में एक बार डिमांड करता है टिपरा लैंड। हम लोग 365 दिन वी डिमांड टिपरा ग्रेटर टिपरा लैंड फॉर 365 डेज। दैट इज द डिफरेंस बिटवीन IPFT एंड टिपरा मोर्चा। IPFT हैज केप्ट क्वाइट फॉर 4.5 इयर्स। वी हैव बीन सेइंग सिंस वी हैव कम इन एग्जिस्टेंस वी हैव डिमांडेड ग्रेटर टिपरा लैंड। आफ्टर वी हैव कम वी हैव सेड ग्रेटर टिपरा लैंड। सो IPFT कैन डिमांड इन 4 इयर्स वंस। We are demanding every day greater Tripura land and 23rd को हम IPFT को देखकर अपना पॉलिटिक्स नहीं करते। 23rd इम्पोर्टेंट डे है, वो ADC डे। ADC हमारे लीडर्स ने लेकर आए थे और उस समय everybody had said कि हम ADC होने नहीं देंगे। रॉक तो देखो ADC हो दे बोला, ये स्लोगन है। आप मीडिया है, यू कैन डू योर होमवर्क। किसने ये बोला था वो जिंदा नहीं है, इसके लिए मैं उसके बारे में बात नहीं करना चाहता। लेकिन जो ऑपोजिशन ADC के लिए हुआ था, आज वही ऑपोजिशन ग्रेटर टिपरा लैंड के लिए हो रहा है। लेकिन ADC मिला है, ये प्रमाण है। ग्रेटर टिपरा लैंड मिलेगा, ये हमारा चैलेंज है।